बंदर जामुन के पेड़ पर रहता था। मगरमच्छ उसका दोस्त बन गया। बंदर उसे हर दिन मीठे क्या जामुन बात है। खिलाता था। एक दिन मगरमच्छ की थैंक्स पत्नी फॉर वाचिंग। बंदर का कलेजा खाने की जिद करने लगती है। मगरमच्छ भी बेबस क्या मगरमच्छ आया। बंदर के पास जाता है और उसे खाना खाने के अबे बहाने अपने घर ले बंदर जाता खा है। गया। और मगरमच्छ रास्ते में बंदर को बताता है कि उसकी पत्नी उसका कलेजा खाना चाहती मगरमच्छ है। भी गया। बंदर घबरा जाता है और चालाक बंदर मगरमच्छ से मगरमच्छ कहता है देखो कि कैसे मैं अपना चेहरे कलेजा तो पेड़ पर देगा। ही छोड़ आया, चलो वापस चलते थैंक्स हैं। फॉर मूर्ख वाचिंग। मगरमच्छ बंदर को वापस ले आता है और बंदर तुरंत पेड़ पर अब हो चढ़ गया जाता है काम और हाँ। बंदर की जान बच जाती है। फिर भी लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।